रावला कोट आजाद कश्मीर के जिला पोंछ का दारुल दारकूमत है रावला कोट सयाहों के लिए अपनी कुदरती खूबसूरती और आबो हवा की वजह से बहुत अहमियत रखता है ये तश्तरी वादी में तिरपन सौ फुट बुलंदी पर और कोहाला से छहत्तर किलोमीटर दूर है तो कश्मीर का आज डेट हुआ है हम हॉस्टल से निकल चुके हैं हमारे साथ जो हमारे पार्टनर्स हैं वो आगे चले गए हमने क्या फर्दर एक छोटा सा क्लिप बना लें ले टू वाला और हमारा भी जो मेन टारगेट है वो कहाँ पर अचीव आज हमारे काफ़ी सारे मेन टारगेट्स जिनको हमें अचीव करना है सबसे पहले हम सोच रहे हैं गुरुद्वारा चलते हैं गुरुद्वारा उसके बाद एक पर

प्लेसेस में से एक ज़ग, एक जगह है वहाँ वहाँ भी निकलते हैं फिर आपको वहाँ पे गुरुद्वारा में मिलते हैं तो हमारे साथ रहिए ओके okay. वाकैन से इस्लामाबाद तक जाने का सफ़र काफ़ी आसानी से गुजरा इसके बाद कहोटा रोड से साढ़े तीन घंटे सफ़र तय करके हम रावला कोट पहुँचे चलते चलते ये बताता चलूँ कि कहोटा रोड ने इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे पर हमवार सफ़र का सारा मज़ा कर करा कर दिया इस वक्त मेरे दिमाग में बार बार ये गाना आ रहा था गाड़ी को चलाना बाबू ज़रा हो रहे हो रहे रावला कोट से होते हुए मेन बाज़ार से ऊपर गुरुद्वारे की तरफ़ आ रहे हैं तकरीबन दो तो तीन किलोमीटर ये लगभग तो ये बैकग्राउंड के नज़ारे हैं माशाल्लाह से देखें रावला कोट की खूबसूरती और हम रावला कोट में स्टे कर रहे थे रावला कोट में आने के बाद हमने फर्दर इस गुरुद्वारे को एक्सप्लोर करने का सोचा फिर हम इनशाला आगे लेक तक जाएँगे वजोसा लेक तक बंजोसा लेक तक आज का हमारा सफ़र लश ग्रीन वादी की तरफ है और रवला कोट भी जो है आप अगर रवला कोट में सफ़र कर रहे हैं तो क्योंकि मेन पॉइंट हम रवला कोट था हमारा रवला कोट से होते हुए हम गुरुद्वारा एक्सप्लोर करने के लिए ऊपर जा रहे हैं अबलाकोट शहर से मेन शहर से होते हुए हम जो उसकेर्द गिर्द के करीब जो उसके रिज़ॉर्ट्स थे उनमें एक गुरुद्वारा भी था तो गुरुद्वारा को एक्सप्लोर करने हम इधर ऊपर चले आए अब इसकी ख़ास बात यह है कि ये एक रिज़ॉट है और ये एक हिस्टोरिकल वैल्यू है इसकी हिस्टोरिकल जो लोग हिस्ट्री को पसंद करते हैं वो अमूमा यहाँ पर आते हैं यहाँ पर बैठ इसकी दिलकशी का नज़ारा करते हैं यहाँ की पहाड़ी है मेन पॉइंट ये भी है कि इस इस पहाड़ी पे ना इस टॉप पे खड़े हो के आप इसकी जो रावला कोट बाज़ार है और रावला कोट जो शहर है उसका टोटल व्यू देख सकते हैं और आसार कदीमा में भी मतलब ये बहुत अहमियत की हामिल है आ, सो इधर जब देखें आप आए हुए ये देखें कचरा वचरा लोगों ने फेंका हुआ है अभी इस वक्त तो हम अकेले ही आए हुए हैं हमारे साथ चार लोग हैं वासिफ साहब भी हैं जो कि वीडियो बना रहे हैं अभी तो इधर आप जब भी आते हैं तो यहाँ पे एक जो है ये ये मेन चीज़ जो है ना बहुत सूथफुल एरिया है रावला कोट मेन में जो फिरने की जगह है वो एक गुरुद्वारा एक बाजार नाम है लेकिन जब आप ऊपर आ सकते हैं तो रावला कोट मेन सिटी का जो है वो दिलकश और अमेजिंग नज़ारा आप यदि यहाँ से देख सकते हैं सो तो आप जब भी रावला कोट से पार होते हुए अगर आगे कश्मीर नीलम की तरफ जाएँ तो आप गुरुद्वारा की तरफ आएँ है तो गुरुद्वारा की छोटी सी बहुत पुरानी बिल्डिंग है लेकिन इसमें यहाँ के आप जो है रवला कोट मेन शहर का जो नज़ारा कर सकते हैं और इर्द गिर्द में मेरे साथ मेरे साथी भी मौजूद हैं उनसे भी आपकी मुलाकात इनशा करवाता हूँ सोचना तो। so आप हमारे साथ हमारे चार फ्रेंड्स हैं जो कि बेसिकली यहाँ से ही बिलोंग करते हैं ये जवाद साहब हैं हमारे साथ हमारे है साथ, साथ हैं जी इंग्लिश वाले सारे हैं क्या नाम है जी आपका खुद बताइए नाम काज़ी वासफ़ी काज़ी वासिफ साहब है भाई का नाम जी असद साहब है जी असद साहब कैसे हैं ठीक हैं जी आज इन्होंने हमारा जो है दूसरा दिन आ, कश्मीर का जो हमारा टूर था दूसरे दिन में हमें इन्होंने ज्वाइन किया है हॉस्टल से तो ये जवाब भैया यहाँ के लोकल हैं दोनों जवाब भैया हमें बताइएगा ये जो गुरुद्वारा है इसकी हिस्टोरिकल वैल्यू क्या है और इर्द गिर्द गिरे जो स्पेसिफ़िक जो रिज़ॉर्ट यहाँ से आके किस चीज़ का बना नज़ारा कर सकता है तो कॉन्डली इंफॉर्म कीजिएगा अच्छा आ, हम लोग यहाँ पे मौजूद हैं ये गुरुद्वारा है ये अब एक छोटी सी बिल्डिंग रह गई हुई है लेकिन पहले ये एक काफ़ी बड़ी बिल्डिंग थी ये जो पूरा जो आपको सीधी जगह नजर आ रही है ना ये सारा गुरुद्वारा ही था और पाकिस्तान और इंडिया के तकसीम से पहले जो था ना यहाँ पे बहुत ज़्यादा सिखों की आबादी थी वो लोग यहाँ पर रह रहे होते थे सही, सही। और वो इबादत करते थे जब पाकिस्तान बन गया तो फिर यहाँ पे वो लोग यहाँ से चले गए पंजाब में मकूजा के इंडिया में जो है ठीक है वहाँ पर और फिर अब उसके बाद ये ऐसे ही पड़ा हुआ है तो अब यहाँ पर लोग घूमने फिरने के लिए आते हैं अब यहाँ पे जो है ये तो इतनी अच्छी जगह नहीं है मतलब इसको सिर्फ एक हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाता है लेकिन यहाँ से जो बाकी व्यू हमें नज़र आ रहे होते हैं ना उसमें सबसे पहले अगर हम इस तरफ देख लें तो यहाँ पे हमें जो है रावलाकोट सिटी का फुल व्यू नज़र आया होता है सही ठीक है उससे हम थोड़ा सा इस तरफ आ जाएँ तो ये रावलाकोट के इलाका है थोड़ा सा साइड पर आ जाता है यहाँ पर हमारी यूनिवर्सिटी ऑफ पुछ है उसका यहाँ पे आप देखें तो ये बिल्कुल साथ ही है कैम्पस जैसे हम गुरुद्वारा कैंपस कहते हैं गुरुद्वारे के करीब है इससे थोड़ा समझिए हमें एक और नज़र आ रही है बिल्डिंग वो हमारा जो है वो मेन कैंपस है जिसे हम एग्रीकल्चर कैंपस कहते हैं और उसके सामने हमें एक आ, बिल्डिंग जो अंडर कंस्ट्रक्शन नज़र आ रही है वो जो है वो हमारा सिटी कैंपस बन रहा है और इसी तरह इसके सामने आप अगर आप ये देख लें तो यहाँ पे एक बिल्डिंग नज़र आ रही होगी ये हमारा मेडिकल कॉलेज है सही सही अगर इसे हम थोड़ा और इस तरफ हो कर जाएँ तो यहाँ पे आगे हमें ये जो दरख्त है यहाँ पे हमारे एयरपोर्ट एर, है जिसे आप लोग एयरपोर्ट कहा जाता है ठीक है ठीक है और इसके साथ ही फिर आगे ऊपर टॉप पे आपको वो कुछ खम्भे नजर आ रहे होंगे तो जो जगह है वो नमनोटा है सही वो तो भी एक अच्छी जगह है जहाँ से साइ तरफ नजर आ रहा है सही। और इसी से पीछे हम चले जाए यहाँ से वो नजर तो नहीं आ रहा लेकिन यहाँ पे बैक पे है उसे हम टोली पीर वो पी, भी, भी एक काफी प्यारी जगह है और सही। फिर अगर हमसे राइट साइड पे आ जाए ये जो हमें पहाड़ी नजर आ रही है इनके पीछे आ, बंजोसा लेक है वहाँ पे बहुत सारे विजिटर्स आते हैं बहुत प्यारी जगह है तो यहाँ से एक बहुत प्यारा व्यू बन जाता है सही तो गाय आपने सुन लिया हमारे जवाद भाई जो हैं वो बहुत इस जगह को क्योंकि यहाँ के लोकल हैं तो ईच एंड एवरी थिंग इन्होंने एक्सप्लेन कर दी है रही बात कि इसकी थोड़ी थोड़ी हिस्टोरिकल वैल्यू है जो अगर जो मुझे छोटी बोरी इंफॉर्मेशन मिली तो मैं इस वीडियो में इंशाल्लाह डाल दूंगा तो अभी हमारा सफर गुरुद्वारे तक था गुरुद्वारे के बाद अब शायद आकी स्टेडियम भी वहाँ नज़र आ रहा है अगर वहाँ जाना चाहें तो इंशाल्लाह जाएँगे तो फिर अभी अभी हम बंजोसा लेक में आपको मिलते हैं ठीक है जी अगर वीडियो लंबी होगी तो इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में मुलाकात होगी तो तब तक हमारे साथ रहिए हमारा सफ़र एंजॉय करते रहिए और हमारा साथ देते रहिए अल्लाह हाफि हमारा पाकिस्तान बहुत खूबसूरत है कश्मीर बनेगा पाकिस्तान पाकिस्तान हमारा सफ़र जारी रहेगा और नेक्स्ट एपिसोड में हम आपको सैर करा रहे हैं आज़ाद कश्मीर की खूबसूरत बंजोसा झील की हमारे साथ रहने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें हाफिज़